स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल आरोग्य रस में, जिसमें हम आज आपके लिए लेकर आए हैं पतंजलि का दिव्य फार्मेसी का ज्वरनाशक वटी, जो 40 टेबलेट के पैक में आते हैं दोस्तों। जो इस प्रकार के देख सकते हैं डिब्बे पैक में आते हैं, ये देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से। और बात करें इसकी प्राइस की, तो हाल फिलहाल ये 45 रुपये में मिल जाएंगे, 45 रुपीज़ में 40 टेबलेट के पैक में। और इसमें जो डली हुई जड़ी बूटियों की बात करें तो ये देख सकते हैं इसमें देसी तुलसी, साथ ही गिलोय गिलोय का स्टेक, साथ ही देसी तुलसी, नीम, कुटकी, हल्दी, कालमेघ, ये देख सकते हैं जल नीम, अश्वगंधा जो आपके शरीर को स्फूर्ति एवं ताकत देने का काम करती है, अर्कमूल, दालचीनी, दारू हल्दी, रुदंती, ये देख सकते हैं मुक्ता सुक्ति भस्म, साथ ही इसमें आपको टंकड़ भस्म, कपर्दा, ककरकरा, इस प्रकार की इसमें बहुमूल्य जड़ी बूटियों से मिलकर ये बना हुआ है। और बात करें इसकी बेनिफिट्स या फ़ायदों की, तो जिन्हें बुखार की समस्या रहती है, ये देख सकते हैं नाम से ही पता चलता है दोस्तों, ज्वर यानी बुखार, ज्वर नाशक जो आपके बुखार को नाश करने में मदद करेंगे, ज्वर नाशक वटी। जिन्हें बुखार की समस्या रहती है, लंबे समय से बुखार से जूझ रहे हैं, वो इसका यूज़ कर सकते हैं। साथ ही आप इसे लेंगे तो देखेंगे ये आपको बुखार को जल्द ठीक करने में मदद करेंगी, ये देख सकते हैं। जिसे आप इसके डोजेस की बात करें तो 1 से 2 टेबलेट सुबह शाम, इसे खाना खाने के बाद 2-2 टेबलेट लेंगे तो देखेंगे आपके बुखार को ये कम करने में मदद करेंगे। देख सकते हैं यूज़फुल इन कफ यानी सर्दी, कफ कोल्ड है लिखा है इसमें, कफ कोल्ड में भी ये लाभ देंगी, ये देख सकते हैं इस प्रकार से। साथ ही फीवर यानी जिन्हें बुखार रहता है वे भी इसका यूज़ कर सकते हैं।